कई बार साइलेंस किसी चीज़ को ख़त्म कर देती है, और अगर साइलेंस है, अगर मौन है उस रिश्ते में, तो उससे बड़ा कुछ नहीं होता, क्योंकि चुप्पी से बड़ा कोई जवाब ही नहीं होता। आप जब बहस करोगे, आप किसी चीज़ का जवाब दोगे, तो दूसरी तरफ से जवाब आएगा, फिर वो एक छोटी सी बात जो है वो बहुत बड़ा मुद्दा बन जाती है जी। और वो मुद्दा कभी कभार ऐसे मोड़ पे आके ख़त्म होता है कि वो रिश्ता ख़त्म हो जाता है। तो ज़रूरी है ये समझना कि बहस से ज़्यादा बात की जाए, क्योंकि बातों की अहमियत होती है, बहस की नहीं।